एक रेडार इक्विपमेंट बनाते समय पर्सी ने नोटिस किया कि उसने अपनी जेब में जो पीनट क्लस्टर बार रखी हुई थी वो पिघल गई। पर मुझे तो जेब में कोई गर्मी महसूस नहीं हुई और इस घटना ने तो मुझ में एक नया इंटरेस्ट जगा दिया है। ऐसा लगा कि मुझे करने चाहिए ज्यादा एक्सपेरिमेंट्स और ज्यादा टास्क्स और ज्यादा एक्सपेरिमेंट्स और इससे मुझे बहुत ही खुशी हो रही थी। तो अगली बार उसने ट्राई किए कुछ कॉर्न कर्नल्स और पॉप। वो पॉपकॉर्न्स बन गए। ये कमाल उसने अपने एक साथी को भी दिखाया, लेकिन इस बार कॉर्न की जगह रखा अंडा। मैं भी ना, मैंने देखा कि वो अंडा फट गया। इससे पर्सी को आइडिया आया कि कॉन्ट्रैप्शन को एक बॉक्स में रखा जाए। 1945 में मुझे पेटेंटशिप मिल गई माइक्रोवेव की, जो उनमें से सिर्फ एक थी मेरे नाम पर हुए 150 पेटेंट्स में से।